लॉन्ग टर्म खांसी के कारण। नमस्ते, मैं डॉक्टर पूजा नायर, कंसल्टेंट फिजिशियन, मुंबई। अस्थमा, ब्रोंकियल ट्यूब्स का कंट्रैक्शन और घरघराहट। गर्ड, पेट का एसिड गले को उत्तेजित करता है। स्मोकिंग, लंग्स को नुकसान पहुंचाता है जिससे खांसी बनी रहती है। अस्थमा, गर्ड या स्मोकिंग, कारण जानें और प्रभावी इलाज करें। अधिक जानकारी के लिए www.mymedisage.com पर जाएं।